अरे बोलो तुम क्या लोगे राजा, अरे बोलो तुम क्या लोगे राजा, लिम्का पियोगे या फिर माजा। अरे बोलो तुम क्या लोगे राजा, लस्सी पियोगे या फिर माजा। अरे लस्सी या फिर नींबू पानी, लस्सी या फिर नींबू पानी, या फिर दूध पियोगे ताजा। क्या या फिर दूध पियोगे ताजा। हो बताओ का ले, ताजा दूध तो हम पिए लेकिन डायरेक्ट पिए कैसे?